एवरीवन, तो आज मेरे घर पे बनने जा रहा था लिट्टी चोखा। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ रेसिपी शेयर कर दी जाए। तो ये चोखा की रेसिपी है, लिट्टी की रेसिपी इसके बाद वाली वीडियो में आएगी। यहाँ पे बैंगन को हम लोगों ने उसमें बीच में लहसुन डाल के अच्छे से भून लिया था। फिर उसके बाद में कुछ वेजीज कट कर ली थी जो कि मैंने स्क्रीन पे मेंशन कर दी थी। फिर यहाँ पे बॉइल्ड पोटैटो भी लिया है और बैंगन को अच्छे से छील लिया है, मैश कर लिया है। फिर जो मैंने अभी आपको वेजीज मतलब जो धनिया, प्याज, टमाटर ये सब दिखाया था उसको अच्छे से डाल के मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और लिट्टी के साथ खाएंगे। बहुत ज़्यादा यम्मी बना था, आप घर में ज़रूर ट्राई करना। तो ऐसी और वीडियोज़ के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब माई चैनल।